बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़े की शाशलिक स्टिक की रेसिपी आज आपके लिए मैं लाया हूँ। इसको आप घर पे आसानी से तैयार कर सकते हैं। इंशाल्लाह ऐसी मज़े की शाशलिक स्टिक आपने पहले नहीं खाई होगी। तो मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जज़ाकल्लाह। तो सबसे पहले इसका जो बेस मसाला होगा, इसका सीक्रेट मसाला वो तैयार कर लेते हैं। स्टार्ट में हमने लहसुन और अदरक का बना हुआ पेस्ट डाल दिया है 300 ग्राम। 100 ग्राम मैंने नींबू का रस लिया है। 1 पैकेट इसमें चिकन पाउडर का डाल देंगे। चिकन पाउडर के बाद टिक्का मसाला के 2 पैकेट डाल देंगे। तो टिक्का मसाला डालने के बाद कटर मिर्च के 7 टेबल स्पून डाल देंगे। उसके बाद गरम मसाला मिक्स है, दालचीनी और बड़ी इलायची का पाउडर वो डाल देंगे। जीरा पाउडर है 25 ग्राम। उसके बाद धनिया पाउडर है 35 ग्राम। नमक डाल देंगे 60 ग्राम। और इसके बाद एंड में इसमें डाल देंगे 10 अदद अंडे। हमारा बेस मसाला जबरदस्त सा तैयार है। ये सीक्रेट मसाला है, इससे आप 100 से ज्यादा किस्म के स्नैक्स तैयार कर सकते हैं घर पे। ठीक है, तो इस मसाले की रेसिपी आप लाजमी नोट कर लीजिएगा। इंशाल्लाह ये रेसिपी बहुत ही मजे वाली और जबरदस्त रेसिपी है, आपको ये पसंद आएगी। चलें जी, ये मसाला तैयार करने के बाद अब अगले टॉपिक पे चलते हैं। इसकी चिकन की कटाई कैसे होगी और इसको मैरिनेट कैसे करना है, कितनी देर के लिए मैरिनेट करना है, इंशाल्लाह सब कुछ आपको डिटेल से समझाऊंगा। तो मसाला तैयार करने के बाद चिकन की कटाई आपने ये देख लें, इस अंदाज से आपने क्यूब काट लेना है, बोनलेस करके क्यूब छोटा सा काट लेना है। ठीक है, शाशली की चिकन मैंने 7 किलो ली है। ये मसाला है 15 किलो चिकन का। ठीक है, मसाला जो हम बनाते हैं ये रेस्टोरेंट में हम बना के रख लेते हैं। तो शाशलिक के चिकन मेरे पास 7 किलो है। 7 किलो चिकन में तकरीबन 9 मैंने बाउल वाले चम्मच भर के इसमें मसाले के डाल दिए। मसाला डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके जो अगले इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम डालेंगे इसमें चिली सॉस, जर्द फूड कलर, मैदा और कॉर्नफ्लोर। तो ये सारी चीजें डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिलहाल यहाँ पे आपको मसाला थोड़ा सा ड्राई सा लग रहा होगा। क्या करना है, आपने थोड़ा सा पानी इसमें लाजमी ऐड करना है। थोड़ा सा पानी हाथ पे रख के इसमें मसाले में ऐड करना है और इसको मिक्स कर लेना है। अगर आप पानी ऐड नहीं करेंगे तो ये मसाला बिल्कुल खुश्क और ड्राई हो जाएगा। ज्यादा पानी भी ऐड नहीं करना कि ये पतला हो जाए और फ्राई के दौरान आपको तंग करे। तो आपने सिर्फ इसमें इतना पानी डालना है कि प्रॉपर इसकी मसाले की मैरिनेशन की कोटिंग अच्छे से बन जाए। ठीक है, तो ये मसाला अच्छे से इसको सेट करने के बाद, मिक्स करने के बाद इसको रख देना है 1 घंटे के लिए रेस्ट देना है। 1 घंटे के लिए जब तक इसको रेस्ट देते हैं उतनी देर में हम फ्राई के लिए ऑयल रख लेते हैं। तो कढ़ाई में फ्राई के लिए ऑयल रख दिया है जब तक ऑयल गर्म होता है। ठीक है, हमारी शाशलिक की मैरिनेशन भी अच्छे से हो गई है। तो कढ़ाई का ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। आग आपने मीडियम से कर देनी है और उसको दाना दाना करके फ्राई कर लेना है शाशलिक की बोटियों को। आपने यहाँ पे 100% तक इसको फ्राई नहीं करना। यहाँ पे ये तकरीबन 70% तक फ्राई होगी। 30% जो इसकी कमी होगी वो हम इसकी बाद में लास्ट में इसको जाके सेट करेंगे। तो यहाँ पे 70% तक इसको फ्राई करना है। तकरीबन 5 मिनट आपकी मीडियम फ्लेम पे ये तैयार हो जाएगी। तो शाशलिक को अच्छे से फ्राई करने के बाद इसको निकाल लेंगे ऑयल से। तो फ्राई होने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारी शाशलिक तैयार है। इसको छानने में निकाल लेंगे। और इसका जो अगला प्रोसेस है वो है इसके शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज इसके प्यारे से क्यूब कर लेंगे बोटी के साइज के बराबर के। तो शाशलिक की बोटियां आपके पास फ्राई होके आ गई हैं। टुकड़े आपने कर लिए हैं। अपने शाशलिक वाले स्टिक लेनी है, उसमें एक बोटी भरेंगे, शिमला मिर्च का टुकड़ा रखेंगे, फिर बोटी रखेंगे, फिर टमाटर का टुकड़ा रखेंगे, फिर बोटी और फिर प्याज का टुकड़ा। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह 70% तक हमारी शाशलिक यहाँ पे तैयार है। इसका जो अगला प्रोसेस है, सिर्फ आपने इसको 2 मिनट के लिए दोबारा ऑयल में ये फ्राई करनी है ताकि चिकन में जो 30% तक कमी है वो भी पूरी हो जाए और इसमें जो हमने सब्जियां भरी है वो भी अच्छे से सोते हो जाए और वो भी पक जाए। तो आपने दोबारा से शाशलिक भरने के बाद इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए ऑयल में दोबारा से फ्राई करना है। तो 2 मिनट इसको मीडियम से फ्लेम पे फ्राई करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारी शाशलिक तैयार है। बहुत ही जूसी, फ्लेवरफुल, रेस्टोरेंट स्टाइल की मजे की रेसिपी आपके लिए तैयार है। तो आपने लाजमी बताना है कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय का इजहार जरूर देंगे। और अगर चैनल पर न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक जबरदस्त रेसिपी के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए शेफ काशिफ को दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।